हेलो एवरीवन, एक बार फिर आप सभी का स्वागत है आप ही का अपने यूट्यूब चैनल ओम स्वस्था में। जैसा कि आप सब जानते हैं, सर्दियां आ चुकी है, सर्दियां शुरू हो चुकी है, सर्दियों का मौसम शुरू हो चुका है और बहुत ही खुशनुमा मौसम होता है। मेरा फेवरेट मौसम है, उम्मीद है शायद आप सबका भी फेवरेट मौसम हो। लेकिन फेवरेट मौसम होने के साथ साथ इसमें कुछ समस्याओं का भी सामना करना पड़ता है, जैसे सर्दी लगना, जुकाम होना, खांसी आना, नाक चौक होना, श्वास लेने में दिक्कत होना आदि समस्याओं का सामना करना पड़ता है। तो चलिए इन सब समस्याओं से छुटकारा दिलाने के लिए आज मैं एक प्राणायाम बताऊंगी जो बहुत ही उपयोगी प्राणायाम है और बहुत ही लाभदायक प्राणायाम है। जैसा कि मेरा फेवरेट मौसम है सर्दियाँ, तो मैं इसे बहुत अच्छे से एंजॉय करती हूँ, बहुत अच्छे से एंजॉय करती हूँ। तो मैं चाहती हूँ आप सब भी ऐसे अच्छे से एंजॉय करें और उसके सर्दियों का मजा लें, आनंद लें। तो उसके लिए आपको जुकाम, खांसी इन सब से भी आपको राहत मिलेगी, तभी आप अच्छे से एंजॉय कर पाओगे। नहीं तो बीमार हो जाओगे और दवाइयों पे आप अपना जीवन यापन करोगे। तो मैं प्राणायाम करती हूँ, तो आप भी मेरे साथ प्राणायाम करिए। सूर्य भेदन प्राणायाम जो सर्दियों के लिए बेस्ट प्राणायाम है और वेट लॉस करने के लिए भी बेस्ट प्राणायाम है। तो शुरू करते हैं, टाइम ना वेस्ट करते हुए सूर्य प्राणायाम। उसके लिए आप आसन बिछा लीजिए अच्छा सा, जो आपको कंफर्टेबल हो, और सुखासन, सिद्धासन, पद्मासन, अर्ध पद्मासन, कोई भी आसन में आप बैठ जाइए जो आपको कंफर्टेबल हो। आपको जो कंफर्टेबल हो, जो लंबे स्थिति मतलब लंबे टाइम तक आप बैठ सकते हो, उस स्थिति में आप बैठ जाइए। और फिर शुरू करते हैं सूर्य भेदन प्राणायाम। आप सुखासन, सिद्धासन या पद्मासन या अर्ध पद्मासन किसी भी आसन का चयन करके आप उसमें बैठ जाइए। और आप बैठ चुके हैं। अब आपको बाएं हाथ से ज्ञान मुद्रा बनानी है और अपने घुटने पे रखना है, और दाएं हाथ से विष्णु मुद्रा बनानी है, जो दोनों अंगुलियां फर्स्ट और सेकंड अंगुली को अंगूठे के नीचे सिरे पे लगाना है, और अनामिका और कनिष्ठा आपकी सीधी रहेगी। यह है विष्णु मुद्रा जो आपको दाएं हाथ से बनानी है। अब आपको सूर्य भेदन प्राणायाम करने के लिए अंगूठा दाएं पे होता है और अनामिका फिंगर्स जो बाएं पे होती है, पर आपको बाएं नाक को दबा के रखना है अनामिका से, और दाएं से आपको श्वास लेनी है। 1 2 3 4 5। अब दाएं अंगूठे से दाएं नाक को दबाएंगे और बाएं से आप श्वास छोड़ेंगे। 1 2 3 4 5 6 7 8। इस तरीके से आपको सूर्य भेदन प्राणायाम करना है। आपको जैसे आपने श्वास ली, तो आपने अगर 4 अनुपात में ली है, तो आपको छोड़ने में आपको ज्यादा समय लेना है, जैसे 5 6 7 8। अपनी क्षमता के अनुसार धीरे धीरे आप अपना समय बढ़ाएंगे। पुनः एक बार देख लीजिए, दाएं नाक से आपको श्वास लेनी है, बाएं से छोड़नी है। एक बार आप देख लीजिए, ज्ञान मुद्रा बना चुके हैं बाएं हाथ से, और दाएं से विष्णु मुद्रा। अब दाएं से आप श्वास लेंगे, बाएं नाक को दबाएंगे, प्रेस कर रखेंगे। 1 2 3 4। दाएं हाथ से दाएं अंगूठा से दाएं नाक को दबा के फिर बाएं से श्वास को छोड़नी है। 1 2 3 4 5 6 7 8। रिलैक्स हो गए। इसी तरीके से आपको सूर्य भेदन
भेदन प्राणायाम करना है और आपको धीरे धीरे इसकी संख्या बढ़ानी है। एक चीज का आप ध्यान जरूर रखिएगा, अगर किसी के एलर्जी हो, स्किन प्रॉब्लम हो, हार्ट से संबंधित कोई बीमारी हो, हाई ब्लड प्रेशर हो, उसे ये प्राणायाम नहीं करना है, क्योंकि उनको समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। क्योंकि सूर्य भेदन आपके शरीर में ऊर्जा की गति बढ़ाता है, अग्नि को प्रज्वलित करता है, तो वो आपके लिए हानिकारक हो सकती है। तो सूर्य भेदन इन लोगों को नहीं करना चाहिए। जो नॉर्मल है, जिनका शरीर स्वस्थ है, जिनको ये इन समस्याओं का कोई भी लेना देना नहीं, वो ये सब प्राणायाम कर सकते हैं। और इसके साथ में आपको ये चीज का भी ध्यान रखना है कि ये आपके वेट लॉस में भी बहुत उपयोगी प्राणायाम है और आपके वेट लॉस को कम करने में भी मदद करता है। तो सूर्य भेदन प्राणायाम करना चाहिए आपको। और अब हम करेंगे अनुलोम विलोम प्राणायाम। अभी हमने सूर्य भेदन प्राणायाम किया था, अब उसको सूर्य भेदन प्राणायाम करने से आपकी ऊर्जा एक्टिव हो रही है, अग्नि प्रज्वलित हो रही है, जठराग्नि तीव्र हो रही है। तो इन सब का बैलेंस करने के लिए आपको शीतलता प्रदान करने वाला प्राणायाम करना चाहिए, जो शांत प्राणायाम हो, सरल हो। जैसे अपन बैक बेंडिंग करते हैं तो फॉर बेंडिंग करनी भी जरूरी होती है, वैसे ही अगर अपन ने सूर्य भेदन प्राणायाम किया है तो उसे आपको शीतलता प्रदान करने वाला प्राणायाम भी करना जरूरी होता है, ताकि आपका बैलेंस बराबर रहे, किसी प्रकार की दिक्कत न रहे। तो उसके लिए आप भामरी, चंद्र भेदन प्राणायाम या अनुलोम विलोम प्राणायाम कर सकते हैं, जो आपके शरीर को शीतलता प्रदान करते हैं और आपकी जो ऊर्जा तीव्र हो चुकी है, जो आपकी अग्नि प्रज्वलित हो चुकी है, उसको शांत करने के लिए ये प्राणायाम सबसे बेस्ट प्राणायाम है। तो टाइम वेस्ट न करते हुए हम शुरू करते हैं अनुलोम विलोम प्राणायाम। अनुलोम विलोम प्राणायाम में आपको ज्ञान मुद्रा बनानी है बाएं हाथ से, और दाएं हाथ से विष्णु मुद्रा बनानी है। ये चीज का आपको ध्यान रखना है। जैसे ये सूर्य भेदन में किया था वैसे ही इसी में भी करना है। इसमें बस ये चीज का ध्यान रखना है, आपको बाएं नाक से श्वास लेनी है और दाएं नाक से श्वास को छोड़ना है। फिर पुनः दाएं से आप श्वास लेंगे और बाएं से छोड़ेंगे। धीरे धीरे आपको श्वास लेनी है और धीरे धीरे आपको श्वास छोड़नी है। इस चीज का आपको विशेष ध्यान रखना है। तो चलिए, बाएं से श्वास लें आप। 1 2 3 4। 1 2 3 4 5 6। पुनः श्वास लें। 1 2 3 4 1 2 3 4। रिलैक्स हो जाए। ये आपका एक चक्र कंप्लीट होता है। बाएं से श्वास लेना, दाएं से छोड़ना, दाएं से श्वास लेना, बाएं से छोड़ना। ये आपका एक चक्र कंप्लीट होता है। ऐसे ही आपको 5 से 10, 10 से 15 चक्र कंप्लीट करने होंगे। मैंने अभी 2 चक्र करके बताए, क्योंकि समय की पाबंदी है, उस वजह से आपको धीरे धीरे चक्र बढ़ाने हैं और करने हैं आपको। ये आपका बैलेंस करेगा। जो सूर्य भेदन प्राणायाम एक्टिवेट हो चुका था, उसको बैलेंस करने के लिए ये बहुत अच्छा प्राणायाम है। तो आप ये प्राणायाम जरूर करिएगा और इसके लाभ लीजिएगा और आगे भी शेयर करिएगा अपने दोस्तों में, अपने फैमिली मेंबर्स में, सभी को शेयर करिएगा। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें और ज्यादा से ज्यादा लोगों में शेयर करें। जितना आप ज्यादा से ज्यादा लोगों को शेयर करेंगे, सबको
लाभ लेने को सहायता मिलेगी और सबको अच्छा लगेगा। कभी सूर्य वेदन प्राणायाम इस तरीके से किया जाता है, तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें। थैंक यू सो मच। हरिओम तत्सत। जय गुरुदेव। जय श्रीनाथ जी की।